पे देख सकते हैं हमारे पास है Vivo Z1 Pro, जिसकी मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और आपको बताने वाला हूं कि इसके स्पेसिफिकेशंस और आपको बताऊंगा इसके फीचर्स और साथ साथ ये दिखने में कैसा दिखता है। तो ये अनबॉक्सिंग हमारी बहुत ज़्यादा कमाल की होने वाली है, क्योंकि बहुत ज़्यादा कमाल का ये मोबाइल फोन है। तो ये जल्द से जल्द से अनबॉक्सिंग करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जैसे आप बॉक्स खोलते हैं तो आपको यहाँ पे कुछ दिखने को मिलता है। यहाँ पे लिखा हुआ है Vivo। तो चलिए इसमें से निकालते हैं क्या निकलता है। यहाँ पे से आपको मिलता है इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन एंड वारंटी कार्ड, यानी कुछ पेपर वर्क है तो इसे हम साइड में रख देते हैं। और साथ साथ आपको मिलता है पीछे का सॉफ्ट बैक कवर, थोड़ा सा हार्ड है बट अच्छी सी क्वालिटी यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो उसके बाद में आपको बॉक्स में यहाँ पे मिलता है अपना डिवाइस, यानी कि मोबाइल फोन यहाँ पे। तो चलिए इसे साइड में रख लेते हैं, इसके बाद हम बाद में करते हैं। तो उसके अंदर आपको मिलता है यहाँ पे सिम एजेक्ट टूल, और साथ साथ जैसे हम इसे बॉक्स से निकालेंगे यहाँ पे आपको मिलता है चार्जर, जो कि आपके 5000 mAh की बैटरी को आपको देखने को मिलता है। थोड़ा सा हैवी है यहाँ पे चार्जर, आप देख ले सकते हैं। 18 वोल्ट का फास्ट चार्जर है, आपकी 5000 mAh की बैटरी आपको इसमें देखने को मिलती है, इसलिए आपको 18 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग आपको यहाँ पे मिलता है। चार्जर का चार्जिंग केबल यहाँ पे आप देख सकते हैं, कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलता है चार्जिंग केबल बॉक्स में। और पे आपको मिलता है साथ ही साथ में आपको ईयरफोन यहाँ पे Vivo की तरफ से, तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात है। तो इतने सारे चीज़ें आपको देखने को मिलती है Vivo के Z1 Pro के बॉक्स में। तो चलिए अब बात करते हैं मोबाइल फ़ोन की। तो यहाँ पे हमारा मोबाइल फ़ोन, तो जल्द से जल्द इस कवर को हम यहाँ से हटाते हैं। तो चलिए थोड़ा सा हम जल्द से जल्द इस कवर को यहाँ से हटा लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, इस कवर को हटाने के बाद हमको यहाँ पे कुछ इस तरह का मोबाइल फ़ोन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे हमने फ़ोन को ऑन कर लिया। तो चलिए बात करते हैं इसके फीचर्स की। तो यहाँ पे आपको मिलता है 6.53 इंचेस का फुल व्यू FHD प्लस आपको डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है। साथ ही साथ डिस्प्ले के अंदर आपको इन डिस्प्ले कैमरा मिलता है, जो कि 32 मेगापिक्सल का है। तो चलिए बात करते हैं राइट साइड में बटन्स की। तो आपको राइट साइड में मिलता है पावर की प्लस आपको वॉल्यूम अप प्लस वॉल्यूम डाउन, जो कि 3 बटन आपको राइट साइड में देखने को मिलते हैं। अगर आप बात करते हैं लेफ्ट साइड की, तो आपको मिलता है सिम ट्रे प्लस आपको यहाँ पे एक स्मार्ट की अपने को Vivo Z1 Pro में देखने को मिलती है। तो यहाँ पे और एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि आपको ट्रिपल स्लॉट आपको देखने को मिलता है। तो चलिए आप यहाँ पे बात करते हैं, आपको नीचे मिलता है स्पीकर प्लस आपको चार्जिंग पोर्ट और साथ ही साथ हेडफोन जैक आपको यहाँ पे आपको 3 देखने को मिलते हैं। तो चलिए बात करते हैं ऊपर। तो यहाँ पे ऊपर आपको कुछ ऑप्शन नहीं दिखता है। तो चलिए देख लेते हैं पीछे। यहाँ पे मैंने मंगाया सोनिक ब्लैक, तो यहाँ पे कलर बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग मुझे लगा है, इसलिए मैंने इसे ऑर्डर करके मंगाया है। तो चलिए बात करते हैं, आपको यहाँ पे आपको 3 कैमरे मिलते हैं, यानी कि AI ट्रिपल कैमरा मिलता है आपको Vivo Z1 Pro के, जो कि 16 मेगापिक्सल का है, और आपको साथ साथ 8 मेगापिक्सल और साथ साथ 2 मेगापिक्सल डेप्थ कैमरा आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपको LED फ्लैश लाइट भी आपको मिल जाती है, और साथ ही साथ आपको यहाँ पे मिलता है फिंगरप्रिंट स्कैनर। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन। चलिए बात करते हैं इसके इंटरनल फीचर्स की। तो ये है 4GB प्लस 64GB वाला वेरिएंट, जो कि मैंने मंगवाया है। अगर आप बात करते हैं इसके स्नैपड्रैगन की, तो इसमें आपको मिलता है 712 का स्नैपड्रैगन, जो कि इंडिया का पहला फोन है जिसमें आपको 712 स्नैपड्रैगन देखने को मिलता है विद 2.3 गीगाहर्ट्ज ऑक्टा कोर प्रोसेसर के साथ। अगर आप बात करते हैं गेमिंग, तो इसमें बहुत ही कमाल की गेमिंग होने वाली है, इसमें कोई डाउट नहीं है। चलिए मैं आपको इसमें गेमिंग रिव्यू का भी आपको मैं एक वीडियो बनाकर आपको बताता हूँ। तो चलिए अगर आप बात करते हैं, आपको इतने सारे आपको चीज़ें देखने को मिलती है। आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है, इन डिस्प्ले आपको 32 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, और साथ साथ आपको इसमें 712 स्नैपड्रैगन देखने को मिलता है। इसी के साथ में आपको यहाँ पे Vivo Z1 Pro में आपको 5000 mAh की आपको बिग बैटरी देखने को मिलती है। तो बहुत ज़्यादा कमाल का ये पैकेज है। मुझे तो ये फ़ोन बहुत ज़्यादा पसंद आया है, तो आपको भी आई होप पसंद आया होगा। तो चलिए बात करते हैं इसके कैमरे की। तो यहाँ पे मैं आपको लाइव आपको कुछ फोटोज़ लेकर बताऊंगा कैमरे से। तो यहाँ पे मिलता है ट्रिपल रियर कैमरा, जो कि 16 प्लस 8 प्लस 2 मेगापिक्सल का मिलता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बॉक्स की फोटो ले लेता हूँ, और शायद अब यहाँ पे आपको मेरे यहाँ पे स्टूडियो यहाँ पे फोटो ले लेता हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैंने फोटो ले ली है। तो चलिए आपको यहाँ पे आपको लाइव यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको क्या किस तरह के आपको यहाँ पे फोटोज़ देखने को मिलते हैं। यहाँ पे देखिए, जो कि मैंने फोटो ली थी, तो बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे डीपली आपको फोकस देखने को मिलता है। यहाँ पे Vivo Z1 Pro में बहुत ज़्यादा अच्छी आपको फोटो आपको देखने को मिलती है। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट फोटो की। तो यहाँ पे मैंने बॉक्स की फोटो ली है Vivo Z1 Pro की। तो यहाँ पे देखिए आपको कितना आपको डीपली फोकस आपको देखने को मिलता है। तो चलिए बात करते हैं अभी एक लो लाइट की फोटो की। तो यहाँ मैंने लो लाइट की फोटो भी यहाँ पे ली है। तो चलिए मैं इसे जूम करके बताऊँ कि कितना आपको डीपली यहाँ पे फोकस देखने को मिलता है। तो चलिए बात करते हैं इसके फ्रंट कैमरे की। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ एक ही फोटो ली है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे 32 मेगापिक्सल का वो फ्रंट कैमरा कैसा देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देखिए कितनी अमेजिंग आपको यहाँ पे फोटो मिली है 32 मेगापिक्सल की इन डिस्प्ले कैमरे की। तो बहुत ज़्यादा अपने में यहाँ पे एक बहुत ज़्यादा अच्छा ये मोबाइल फ़ोन है, जिसमें आपको कैमरा और साथ साथ स्नैपड्रैगन और साथ साथ गेमिंग के लिए बहुत ही बढ़िया ये फ़ोन होने वाला है। तो चलिए लास्ट बताता हूँ मैं आपको रियर कैमरे की। तो यहाँ पे देखिए ये कुछ फोटो है जो कि मैंने ली है। तो ये भी बहुत ज़्यादा अमेजिंग आपको फोटो देखने को मिलती है। यहाँ पे डीपली आपको फोकस आपको इतना अच्छा आपको देखने को मिलता है। तो ये थे कुछ कैमरा के सैंपल्स। तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया इसका कैमरा। जो अगर आप बात करते हैं इसके
फिंगरप्रिंट स्कैनर की, यानी कि कितना फास्ट ये अनलॉक होता है। तो चलिए यहाँ पे मैंने अपना फिंगरप्रिंट रख लिया, तो चलिए मैं इसे लॉक कर देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे लगाऊंगा फिंगर मेरा, तो यहाँ पे कितना फास्ट आपको अनलॉक हो रहा है। तो यहाँ पे जैसे मैं लगाऊंगा तो बहुत ज़्यादा इसमें फास्ट आपको फिंगरप्रिंट है। तो चलिए बात करते हैं इसके फेस अनलॉक की, बात करते हैं इसकी फेस अनलॉक टेस्ट की। तो यहाँ पे मैंने अपना फेस ऐड कर लिया। तो जैसे मैं आपको पावर की यहाँ पे एक लॉक कर देता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे पावर की पे क्लिक करूँगा कितना फास्ट ये अनलॉक हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे पावर की पे क्लिक करूँगा तो बहुत ज़्यादा फास्ट ये अनलॉक हो रहा है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे लाइव बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मेरा फेस डिटेक्शन नहीं हो रहा है। तो जैसे मैं यहाँ पे फ्रंट पे ले लेगा बहुत ज़्यादा फास्ट इसका फेस अनलॉक हो रहा है। तो बहुत ही कमाल का फ़ोन है, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आई होप आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद होगा। Vivo Z1 Pro, उसमें आपको हर चीज़ आपको मिल जाती है। डिस्प्ले कैमरा मिलता है 32 मेगापिक्सल का, आपको ट्रिपल लेयर कैमरा मिलता है, फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, फेस आपको अनलॉक मिलता है और साथ ही साथ आपको 5000 mAh बैटरी मिलती है। अगर आप बात करते हैं गेमिंग की तो आपको 712 स्नैपड्रैगन देखने को मिलता है।